नमस्कार पोंटा साहिब वालों, हिमाचल वालों, यूपी वालों, उत्तराखंड वालों, हरियाणा वालों, दिल्ली वालों। तो ये देखिए, और ये प्यारी प्यारी बारिश, बहुत सुंदर बारिश है, बहुत प्यारी बारिश है। हल्की हल्की छमछम करती है बारिश, ज़्यादा तेज़ बारिश होती है उससे पानी भी भर जाता है। ये हल्की हल्की बारिश है, ठंडक दे के जाएगी। तो आपके यहाँ बारिश हो रही है नहीं हो रही है मुझे बताइए। आज मैं ऑफिस नहीं गई हूँ, मेरी गुड़िया की तबीयत रात को ज़्यादा ख़राब थी, तो हम हॉस्पिटल्स वगैरह थे, तो हम बहुत लेट हो गए सोने में। तो आज मेरी ऑफिस से है छुट्टी। मैं भी अंदर से आई हूँ घर के काम करके, गर्मी बहुत ज़्यादा है। बाहर आई हूँ, बारिश हो रही है। आप भी इंजॉय कीजिए बारिश, और बताइए किस किस के यहाँ बारिश हो रही है आज।